अस्सलाम वालेकुम नाब दी लैब खुशामदीद। अज तुहाडे सामने असी पीटर दा इंजन फिट करांगे ते तुसी वीडियो नूं एंड तक वेखना है। चैनल नूं सबसक्राइब करना है, लाइक करना है और कमेंट करना है। पहले तुहाडे सामने असी स्लीप वगैरह ठोकांगे, लेकिन उस तो पहले असी कंप्लीट करन लगे हां। इहदा हैड क्यों ना कि इहदे दो वाल ने, ये कोई नहीं ते असी ये पहले विच ला के वाल ते इहनूं फिट करदे हां। ते वीडियो नूं एंड तक वेखियो ते साडे नाल रहियो। ये सही है, ला दे। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, वाश ला भाई, सुबह ना। Ay, Mick. Zero, zero and zero. Okay, okay, ठीक हो गया, डाल दे। जाओ जाओ। ये आदि का बादल। Okay.
ਚੱਕ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਪਾਣਾ ਚੱਲ ਚੱਲ ਆ ਚੱਲ ਤੇ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਰੋਕ ਨਾਲ ਚੱਲ ਆ ਇਹ ਸੜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਚੱਲ ਚੱਲ satu coba dulu ini kan baik banget kalau kisah dulu kan ayo kita terus aja ya ya start कर दे अच्छा मैं दो दिन चला यार बहुत यार ठीक tapi kalau Masya Allah, saya yakin. Tapi curi siangnya tuh kira-kira. itu dah namanya Asli ini macam. पंद्रह मिनट 10 मिनट हो गया